हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल कैप्टन एग्रो में। क्या दोस्तों, आपने कभी भैंस की लाइव डिलीवरी देखी है? आज हम बात करेंगे भैंस की लाइव डिलीवरी कि भैंस कैसे अपने बच्चे को जन्म देती है। तो आज की इस वीडियो में हम भैंस के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जानेंगे और जानेंगे कि किस प्रकार से भैंस की डिलीवरी होती है और कैसे कैसे क्या क्या सावधानियां हमें रखनी चाहिए। वो सारी की सारी आज हम इंफॉर्मेशन इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और पास में जो बेल आइकन दे रखा है उस पर क्लिक करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। सबसे पहले हम बात करते हैं भैंस की। भैंस का जूलॉजिकल नाम क्या होता है? तो भैंस का जूलॉजिकल नाम होता है बुबेलिस बुबेलिस। क्या होता है? बुबेलिस बुबेलिस। नोटिस करें कि जो मैंने बुबेलिस बुबेलिस आपको बताया ये देसी भैंस का है। अगर हम बात करें जो दलदली क्षेत्रों में पाई जाती है, जो अफ्रीका में जो दलदली क्षेत्र है, कहने का मतलब है विदेशी नस्ल है, उसके जूलॉजिकल नाम की हम बात करें तो उसका जूलॉजिकल नाम होता है बुबेलिस कार्बेंसिस। क्या होता है? बुबेलिस कार्बेंसिस। और देसी का होता है बुबेलिस बुबेलिस। बात करें हम भैंस के बॉडी टेम्परेचर की, तो बॉडी टेम्परेचर इसका होता है 37.5 डिग्री सेल्सियस। फ़ारेनहाइट में बात करें तो 100 डिग्री सेल्सियस। बात करें इसकी गर्भकाल अवधि, जेस्टेशन पीरियड, कि कितने दिन की इसकी गर्भकाल अवधि होती है। गर्भकाल अवधि क्या होती है कि कितने दिन तक भैंस अपने बच्चे को पेट में रखती है। जैसे इंसानों में होता है ना 9 महीने, सेम वैसे हम बात करेंगे भैंस में। तो भैंस की जो गर्भकाल अवधि होती है, जेस्टेशन पीरियड होता है, वो 310 दिन का होता है। कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है बार बार जेट के एग्जाम में, आईसीआर में, बीएचयू में। तो आपको याद रखना है कि इसका जो जेस्टेशन पीरियड होता है 310 दिन का होता है। भारत में अगर हम बात करें कि कितनी भैंस की नस्लें पाई जाती है, मेन महत्वपूर्ण जो नस्लें हैं, तो 16 भैंस की नस्लें भारत देश में पाई जाती है। और बात करें कि टोटल कितनी एक तरीके से भैंसों की जनसंख्या है इस बार 2019 में, अभी प्रेजेंट में, तो टोटल भैंसों की संख्या है 109.85 मिलियन। कितनी संख्या है? 109.85 मिलियन टोटल भैंसों की संख्या है। अभी जो 20वीं जनगणना हुई थी, अभी जो 20वीं पशु गणना हुई थी, उसके डेटा से हमें पता चला है कि 109.85 मिलियन भैंसों की टोटल संख्या है। इससे पहले जो पशु गणना हुई थी वो हुई थी सन 2012 में, 19वीं, और ये हुई है सन 2017 में स्टार्ट कर दिया था इसको, लेकिन इसका डेटा 2019 में हमें मिला है। पशु गणना की अगर हम बात करें तो जैसे जनगणना 10 साल में होती है, वैसे पशु गणना 5 साल के अंतराल में होती है। तो ये आपको बिल्कुल अच्छे से याद रखने कुछ क्वेश्चंस है जो यहाँ से पूछे जाते हैं। तो अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि भैंस की लाइव डिलीवरी कैसी होती है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो वीडियो के साइड में, यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि भैंस से किस प्रकार से एक तरीके से अपने बच्चे को जन्म दे रही है और क्या क्या सावधानियां हमें रखनी चाहिए। जैसे भैंस ने अपने बच्चे को जन्म दिया तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए कि जो टाट की बोरी होती है, पटसन की जो बोरी होती है, उसको अपने हाथों में ले लेना है, ताकि अगर बच्चा बाहर नहीं निकल पा रहा है, किसी कारणवश भैंस को बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है, तो आप उस बच्चे को धीरे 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 पकड़ के एक तरीके से बाहर खींचने की कोशिश करें। जैसे बच्चा बाहर आ जाता है तो आप उसको उस बोरी के टाट से बिल्कुल अच्छे से साफ कर ले, जैसा कि आप वीडियो के अंदर देख पा रहे हो। और जो उसके खुर होते हैं वो पीले पीले कलर के कुछ खुर आपको दिखाई दे रहे होंगे, आप उनको तोड़ दे। तोड़ने से क्या होगा कि वो एक तरीके से प्रॉपर ग्रोथ उन खुरों की हो पाएगी। अगर आप उन खुरों को नहीं तोड़ोगे तो खुर एक तरीके से फैल जाएंगे और काफी चौड़े चौड़े खुर हो जाएंगे, जिससे आगे उस बच्चे को चलने में प्रॉब्लम होगी। और सबसे पहले हमें ध्यान ये रखना है कि जिस बच्चे का जन्म अभी हुआ है उसको हमें सिर्फ माँ का दूध पिलाना है। कहने का मतलब है उस भैंस का दूध उसको पिलाना है। अब क्वेश्चन पूछा जाता है कि बछड़े को या जो नवजात बछड़ा है उसको कौन सा दूध पिलाना चाहिए, तो उस दूध को हम बोलते हैं खीस। क्या बोलते हैं? खीस बोलते हैं, क्योंकि खीस के अंदर सबसे ज्यादा कोलेस्ट्रॉल की मात्रा होती है। तो आपको याद रखना है कि उस नवजात बछड़े को सबसे पहले माँ का दूध पिलाना चाहिए, उसको हम खीस बोलते हैं। उसमें सबसे ज्यादा कोलेस्ट्रॉल की मात्रा पाई जाती है और ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। जो नवजात जो बछड़ा हमें मिला है उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को जो बढ़ाता है वो बढ़ाता है खीस।
तो आपने देख लिया होगा कि भैंस की लाइव डिलीवरी कैसी होती है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, और पास में जो बेल आइकन दे रखा है उस पर क्लिक करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। और जिन लोगों ने मेरे फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम पेज को फॉलो नहीं कर रखा है, आप जाके फॉलो जरूर करें, क्योंकि वहां पे एग्रीकल्चर के लेटेस्ट अपडेट मैं आपको बताते रहता हूं। तो आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आगे नेक्स्ट वीडियो आपको किस टाइप की वीडियो चाहिए। आप कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, और आप कमेंट सेक्शन में जय जवान जय किसान